आइए जानते हैं कोडी स्टार डीएक्स सिरप के बारे में। इसका यूज सूखी खांसी में इस्तेमाल किया जाता है और सर्दी, जुखाम, छींक आ रहा है, नाक से पानी बह रहा है, आँख से पानी गिर रहा है, तो उसमें भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें जो साल्ट आता है डेक्सोमेथाफेन, हाइड्रोब्रोमाइड, क्लोरफेमामिन मेल्टेट, ये साल्ट आता है और ये आपको शुगर फ्री में आता है। 100 ml पैक आपको मिल जाता है 110 रुपये में और मैनकाइंड कंपनी का आता है और 15 साल से ऊपर व्यक्ति 5 ml सुबह 5 ml शाम को 2 टाइम ले सकता है।